बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट राज्य में आसंता 24 घंटा मध्य घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा नहीं 19 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। तेज जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पार्छंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य में असह्य ग्रीष्म प्रभाव जारी रही तेबे उपकूल तुलन में पश्चिम ओडिशा रे अधिक ग्रीष्म प्रभाव अनुभूत होउछि। आहरी 2-3 दिन पर्यंत स्थिति एभली अपरिवर्तित रहिबो बोली पानीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जाइछि। आज दिन 11:30 सुधा राजधानी भुवनेश्वर तापमात्रा 39 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जाइथा बेले आर्द्रता 31% रहितवा जना पड़िछे। तेबे राज्य में आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर नुआपड़ा नवरंगपुर बलांगीर कलाहांडी कंधमाल गंजाम मयूरभंज बालेश्वर केतक स्थान में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षार संभावना रही। सेपरि केन्दुझर जाजपुर भद्रक ढेंकानाल कटक नयगढ़ खोर्धा गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी केतक अंचल में कालबैशाखी वर्षार संभावना नहीं येलो वार्निंग जारी कर जाइछे। सेपटे वज्रपात नेउछि जीवन एही समय घर पदा को न बाहरिया पानीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी कर दैथिबा बेले सतर्क रहिबाकू परामर्श दिया जाइछे। एपटे दिन में ताती बढ़ुवा बेले अपराह्न कालबैशाखी अस्तव्यस्त करुछि। तेबे आसंता 5 दिन पर्यंत एभली पाग लागि रहिबो बोली पानीपाग विभाग सूचना दैछे।